हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज मी योर ब्रदर दानिश। होप करता हूँ सारे भाई बढ़िया होगे। मैं बहुत बढ़िया हूँ। वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। आज मेरे साथ है एक्सट्रीम 250R, मतलब अपनी ब्लैक पैंथर का एल्डर ब्रदर हमारे साथ है। लेकिन ये जो बाइक है अपने छोटे भाई की रहने वाली है, इसका नाम है प्रिंस। आज जानेंगे बेसिकली प्रिंस से कि भाई नाम है चैनल का प्रिंस थ्रिल, क्या इस बाइक ने अभी तक थ्रिल फील कराया या नहीं। तो उसके लिए बुलाऊंगा प्रिंस भाई को। तो प्रिंस भाई आ जाओ, कैसे हो मेरे भाई? बहुत बढ़िया मेरे भाई, बहुत बढ़िया। आप बताइए कैसे तो भाई हैं? बहुत अच्छा लगा आपने टाइम दिया। तो फिलहाल मेरे को इस बाइक के बारे में जानना है कि ये जो बाइक आपने ली है इसकी प्रोज एंड कॉन्स जानने हैं मुझे। बाइक चलने में कैसी है वो, और बाइक की जो गियर शिफ्टिंग है वो स्मूथ हो रही है नहीं हो रही, कंपोनेंट जो हीरो दे रही है इसके अंदर वो सही से काम कर रहे हैं या नहीं, सारे सवाल रहने वाले हैं। ओनरशिप रिव्यू है आपका, तो बिल्कुल वो बताना जो आपने इससे फील किया है, ठीक है ना, वो चीज़ बताना मुझे। तो सबसे पहले तो भाई ये पूछूंगा, जो नाम है चैनल का प्रिंस थ्रिल, तो इस बाइक तो मतलब बाइक ने भी थ्रिल फील कराया या फिर नहीं कराया? बिल्कुल कराया मेरे भाई। मेरी ऑडियंस भी देख रही होंगी, लगातार वीडियोस आ रही हैं। हाँ। लंबे टूर पे ही मैं अभी इसको लेके गया था। हाँ जी। लाइक 700 किलोमीटर में इसे चला के आया हूँ। परफॉर्मेंस एक नंबर हो रही है इसकी अभी। चलो सही है। और लॉन्ग रूट पे जो है बाइक परफॉर्म बढ़िया करती है, जैसे कि आप बता रहे हो, ठीक है। अब ये जो टायर यहाँ मिल रहे हैं भाई, हमारे को 110 सेक्शन का फ्रंट में मिल रहा है, रेडियल मिल रहा है 150 सेक्शन का रियर में। तो मतलब हाईवे पे या आप अभी पहाड़ों में गए थे, वहाँ पे कर्व्स पे बाइक ने मतलब बाइक के टायर ने किस तरीके से परफॉर्म किया? भाई मैं आपको पर्सनल बताऊं तो ब्रेक्स दोनों ABS और दोनों टायर्स, ना ही मुझे बारिश में फिसलने का कोई प्रॉब्लम हुआ, ठीक है, ना ही मुझे गड्ढों में कोई प्रॉब्लम हुआ, ठीक है। ऑल ओवर दोनों टायर्स और ब्रेक्स बहुत अच्छी तरीके से काम कर रही हैं। तो कुल मिला के जैसे कि आपने गड्ढे भी बीच में ऐड कर दी, तो मतलब सस्पेंशन भी बढ़िया काम कर रहे हैं। बढ़िया काम कर रहे हैं। सस्पेंशन काफी लोग बोलते हैं इसके थोड़ा से हार्डर साइड पे है, सॉफ्ट नहीं है, तो क्या वाकई में मतलब हार्ड वाले भी सही आरामदायक हैं? मैं आपको बता दूं, मैं अभी डुअल सवारी लेके गया था, ठीक है। तो पीछे जो बंदा या बंदी बैठी थी उसने खुद पर्सनल बताया मुझे, हाँ। पीछे बैठने के बाद भी अगर गड्ढा आ रहा है ना तो उसे फील नहीं हुआ। तो सस्पेंशन बहुत अच्छे काम, ठीक है। एंड व्हाट अबाउट दिस सीट, मतलब कैसा क्वेश्चन है इसका, मतलब कंफर्ट कैसा है? क्वेश्चन बहुत ज्यादा अच्छा है ये आपका। कई लोग भी मुझे कमेंट करते हैं भाई पीछे का सीट कैसा है, लंबा है, मोटा है, कैसा होना चाहिए। तो भाई मैं आपको बता दूं, जो पीछे बंदा या बंदी बैठी थी उन लोगों ने मतलब बंदा या बंदी? बंदी बैठी थी, दोनों बैठ चुके हैं। अच्छा दोनों बैठ चुके तो मैं आपको दोनों का बता रहा हूँ। ठीक है, कंटिन्यू। ऑल ओवर बॉयज का मैं बता रहा हूँ, देखो बॉयज का क्या होता है ना, कंफर्ट जोन 0% होता है। हाँ। तो उन लोगों को तो कहीं भी बैठा दो, चल जाता। खासकर लड़कियों का होता है। हाँ। तो लास्ट टाइम मेरे साथ लड़की गई थी लॉन्ग टूर पे सॉरी, तो उसका पर्सनल था भाई कि सीट बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, अदर देन बाइक से ये ज्यादा अच्छी है, ऐसा उसका था। सही तो है। ये गियर शिफ्टिंग कैसी है भाई, लोकल सिटी में और हाईवे पे? सेम, नो प्रॉब्लम, बहुत अच्छा, बढ़िया स्मूथ है, बहुत स्मूथ है। ठीक है, क्योंकि मैं मिलता है स्लीपर एंड एसएस क्लास मिल जाता है इसके अंदर, जिसकी वजह से स्मूथनेस बढ़िया है। बढ़िया। गियर अटकते तो नहीं है? कोई नहीं अटकते। कभी ऐसा हुआ गियर डाला पहला मतलब दूसरा गियर डाला लेकिन वो वापसी पहले गियर में चली गई, उतर गया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं बहुत है। अच्छा है। सही है। ब्रेकिंग अच्छी है, ब्रेकिंग सीट अच्छी है, और कुछ इसका जो सस्पेंशन है वो अच्छे हैं, टायर भी अच्छे हैं, बिल्कुल अच्छा। ठीक है। एग्जॉस्ट नोट कैसा लगता है इसका? एग्जॉस्ट नॉट बिना हम एग्जॉस्ट चेंज कराए ही बहुत अच्छा साउंड है इसका। चलो ठीक है। तो दोस्तों साउंड वाली बात हो रही तो फटाफट सुन लेते हैं साउंड भी। ये आइडल कंडीशन में मे बी जो है हमारा माइक्रोफोन वो जस्टिस ना करा पाए, लेकिन मैं थोड़ा सा क्लोज लेके जाऊंगा क्योंकि यहाँ पे लगा हुआ है साइड माउंटेड शॉर्ट कैन एग्जॉस्ट, तो उसकी आवाज़ सुन लेते हैं हाई ड्राइविंग पे। मतलब बाइक जो है 10,000 RPM पे ना बहुत प्यार से पहुंच जाती है, काफी अग्रेसिव आ जाती है हाई ड्राइविंग पे। अच्छा प्रिंस भाई, कितनी स्पीड भगाई है इसको अब तक? मैंने मैक्स टू मैक्स अभी इसे 135 ले गया हूँ खींच के। 135 आप ले गए, 130-35 आप चला चुके हो। 130-35 पे कैसी आवाज करती है, मतलब आता है ग्रंट, मतलब बढ़िया सा, मतलब वो फील आता है कि आप कुछ चला रहे हो। हाँ। वो फीलिंग जो हम सोचते हैं ना सुपर बाइक में चाहिए, वो इसमें आता है। चलो सही है। मतलब जिसको स्टार्ट करना हो वो कम सीसी वो यहाँ से स्टार्ट कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। ठीक है। अच्छा आपसे पूछूंगा कि आपने 125 सीसी रेडर से सीधे टॉप मार दिया एक्सट्रीम 250R पे जी। तो अब जो है कैसा मतलब महसूस होता है? देखो पहले था मैं नॉर्मल इंजन पे था, हाँ। एयर कूल इंजन था वो। बिल्कुल। ये ऑयल कूल इंजन है, लिक्विड कूल इंजन है सॉरी, ठीक है। तो लिक्विड कूल और एयर कूल में सिंपल सा एक बेनिफिट आपका इसमें ये मिल जाता है, इंजन थोड़ा हैवी है, तो भाई हैवी है तो ऑब्वियसली बात है पावर भी ज्यादा है इसमें। बिल्कुल। तो कई भाई लोग कमेंट करते हैं ना कि भाई इंजन नॉइस और इंजन हीटिंग का प्रॉब्लम है इसमें। वो आया क्या? अभी तक तो मुझे नहीं आया। सही है। बाकी एक दो बंदों ने मुझे कमेंट किया था, तो मैंने उन्हें पर्सनली बता दिया कि ये ना ये मशीन है, तो छोटी सी खामी आ सकती है, उसके लिए कंपनी आपको वारंटी दे रही है, आप जाइए चेक करवाइए, वो ठीक करके देगी आपको। चलो ठीक है। बाकी थोड़ी सी बात मैं यहाँ पे ऐड ऑन कर देता हूँ कि देखो अगर आप एयर कूल्ड बाइक चला रहे हो, जैसे कि आप चला रहे हो रेडर या फिर एनएस या फिर आप चला रहे हो एक्सट्रीम या जितनी भी एयर कूल्ड इंजन आप चला रहे हो,
तो एयर कूल इंजन और लिक्विड कूल इंजन, इनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। वो नॉर्मल इंजन होते हैं, डेली कम्यूटिंग इंजन होते हैं। ये जो है ना परफॉर्मेंस ओरिएंटेड इंजन है, हाई रेविंग इंजन है। इसी वजह से थोड़ा सा ना इसके अंदर आपको उनके उस इंजन के कंपैरिजन में थोड़ा सा ना आपको हीटिंग इशू मिल सकता है, लेकिन उसके लिए भी कंपनी ने सुधार करा हुआ है भाई। इसमें रेडिएटर मिलता है जिसमें कूलेंट डला होता है, उसके पीछे फ़ैन लगा होता है। अच्छा, फ़ैन जो है उसके बारे में बताओ कि फ़ैन की हवा आपकी पतली पतली टांगों पे लगती है? थोड़ा सा मुझे इसमें दिक्कत है। मैं आपको एक ही खामी है इस बाइक में, वो ये है। अच्छा, यही है? बिकॉज जो उसका फैन है ना थोड़ा सा ऊपर की साइड है। अच्छा। और वो हवा ना ऊपर की बजाय साइड में फेंकती है। तो जो बंदा ड्राइव कर रहा है ना, हाँ। उसकी टांगों पे हाफ पोर्शन से ऊपर हवा लगती है गर्म। तो मतलब गर्मियों में कच्चे में बाइक नहीं चला सकता बंदा? नहीं, बट अगर हाईवे पे चला रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं तो है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप ट्रैफिक वगैरह में फंस गए तो थोड़ा सा आपको झेलना पड़ेगा। अब देखो हॉट ब्यूटी चला रहे हो तो थोड़ा तो हॉट एयर खा सकते हो। बिल्कुल बिल्कुल। हम तो भाई वैसे भी दिल्ली वाले हैं, तो गर्मी तो हमारे नस नस में भरी हुई है, दिमाग में भी गर्मी भरी हुई है। तो बाइक में भी गर्मी मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा। बट द थिंग इज कि बाइक अच्छी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, सिटी में माइलेज क्या है और हाईवे में माइलेज क्या है? हाईवे पे ऑन रोड जो मैंने टेस्ट किया है, हाईवे पे 30 to 35। ठीक है। और सिटी में अगर आप टेस्ट मैंने जो किया है 24 to 27 अंदर 30 दे देती है। मतलब 30 के अंदर मिलने वाली है सिटी में, 30 से ऊपर मिलने वाली है आपको हाईवे पे। एंड टॉप स्पीड आज तक कितनी अचीव करी है? वो 135। ओके ओके। वैसे ये बाइक आराम से 150 प्लस चली जाती है, मैंने चला रखी है, वो चीज़ है। टैंक जो है इसका कितने लीटर का रहने वाला है भाई? 11 पॉइंट कुछ का इसका टैंक। 12 लीटर की फ्यूल कैपेसिटी से कंपनी होती है, लेकिन मतलब आ जाता है इसमें। हाँ, बिल्कुल। क्योंकि थोड़ा बहुत तो पहले का भी रहा होगा। बिल्कुल, रिजर्व में रहता है थोड़ा बहुत। चलो सही है भाई। एंड मुझे एक बात बताओ भाई कि कभी ऐसा हुआ कि आप बाइक चला रहे हो, लोगों ने पूछा भाई कौन सी बाइक है, या फिर किसी ने अच्छा या बुरा बोला हो बाइक को कि हीरो की क्यों ली? हीरो की देखो, पहला मैं आपको बुराई बताता हूँ। लोगों को बुरा सुनना बहुत पसंद है। देखो लोगों का नजरिया ना, हीरो मतलब स्प्लेंडर, हाँ, साइकिल बनाने वाली कंपनी। साइकिल बनाने वाली कंपनी। तो ऐसा नहीं है, हीरो काफी अच्छी बाइक्स बनाता है। हीरो की आप पल्स ले लो, एक्सपल्स ले लो, उनकी बाइक्स रेसिंग में चलती है, जो वर्ल्ड की रेसिंग होती है। सही बात है। तो ऐसा नहीं है, थोड़ा नजरिया चेंज करने की जरूरत है। बिल्कुल भाई, जैसे मैंने किया और ये ली, बिल्कुल, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बाइक है। हाँ। तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। सही है। अच्छा प्रिंस भाई बताओ, किसी पे 2 लाख रुपए या 2.5 लाख रुपए पड़े हो, अब वो तुम्हारे से बोले कि यार मुझे बाइक लेनी है 2 से 2.5 लाख के बीच में, तो आप क्या इसको सजेस्ट करना चाहोगे? देखो 2.5 लाख के अगर 250 सीसी में जाएंगे तो आपके पास 2 बाइक आती है। 2.5 लाख में नहीं आएगी, वो 3 साढ़े 3 में आएगी। KTM ड्यूक 250 और ये दोनों का सब कुछ सेम है। अच्छा, कुछ अलग नहीं है, बस नाम का फर्क है। ये पड़ेगी ऑन रोड आपको 210 211 की। क्या बात है। वो ऑन रोड पड़ेगी आपको 280 290 की। क्या बात है। मतलब देख लो कितना फर्क आता है, 80-90 हज़ार रुपया फर्क आ जाता है। फिर अगर फाइनेंस कराते हो तो 3 लाख 3.5 लाख पार चली जाती है। डिपेंड करता है कितना आप डीपी दे रहे हो, वो चीज़। बिल्कुल बिल्कुल। बट बजट फ्रेंडली बाइक तो भाई ये रहने वाली है। अच्छा, इसके जो स्टॉक हेडलैम्प है जो कंपनी से आता है LED, जिसमें आपको सिंगल LED प्रोजेक्टर मिल जाता है, रिफ्लेक्टिंग वाला सेटअप मिल जाता है, DRL मिल जाते हैं, तो कैसा रिस्पॉन्स रहा है इसका अभी तक का? नाइट में मैंने इससे पर्सनल टेस्ट कर दिया है लॉन्ग राइड पे जाने के बाद। ठीक है, एकदम बढ़िया परफॉर्मेंस है। ओके की रिपोर्ट में डन। मतलब ऐसा तो नहीं कि अलग से एक्स्ट्रा लाइट लगाने की जरूरत पड़ गई? नहीं, जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। कि कई लोग कहते हैं ना कि हेडलाइट लगा लो या फॉग लाइट लगा लो, फॉग लैंप लगा लो, तो जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। चलो सही है भाई। तो ये चीज़ें थी। और इसका जो स्ट्रेट हैंडल बार, जो स्ट्रेट वाला हैंडल बार है, मतलब स्ट्रेट पाइप वाला, तो ये हैंडल बार की पोजीशन कैसी है, कैसी लगती है आपको हाईवे पे? पोजीशन अभी तक जो मैंने रूट किया हाईवे पे लगातार कंटिन्यू अगर आप चलाओगे तो शोल्डर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाँ, क्योंकि पोजीशन अपराइट है इसकी। हाँ ठीक है, अपराइट है। थोड़ा बहुत ट्रैफिक में दिक्कत होगी क्योंकि आपका क्लच ब्रेक ज्यादा होता है, तो उसमें हल्का फुल्का प्रॉब्लम है। तो क्लच इसका हार्ड है? नहीं, क्लच हार्ड नहीं है। लाइक क्लच एक्चुअल में शायद नई बाइक है, तो क्लच ब्रेक तो नॉर्मल सी चीज है। अच्छा। थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा इंगेज होने में आपस में, जो भी है, तो वो चीज़ है। बाकी हॉर्न वॉर्न ठीक है, मतलब ऐसा तो नहीं लगा कि मतलब कि बदलवाना पड़े? नहीं, बदलवाना नहीं पड़े। लोग बाइक देख के गाड़ी रोक लेते हैं, गाड़ी आगे लगा लेते हैं। अच्छा, बोले भाई कौन सी बाइक है, फोटो खिंचवाओ जरा। क्या बात है, क्या बात है। चलो ये अच्छी बात है। तो भाई ये कुछ सवाल थे मेरे इस बाइक से जुड़े, जो मैंने भाई से पूछ लिए हैं। फिर भी आपके मन में कोई शंका हो कि इस बाइक को लेकर माइंड मेकअप कर रखा हो आपने कि बाइक लेनी है, लेकिन पहले जान लूँ बाइक चलने में कैसी है रियल लाइफ में, तो मैंने भाई से सारे सवाल पूछ लिए और तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा मैं क्या पूछूं भाई से। अच्छा भाई एक चीज़ बताओ मुझे, इसके अंदर मीटर के अंदर आपको टर्न बटन नेविगेशन है, ब्लूटूथ है, बिल्कुल, म्यूजिक कंट्रोल है, क्या आपने ऐप के थ्रू कनेक्ट करके यूज किया है? कनेक्ट करके यूज किया है, सब कुछ वर्किंग में है। कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो ना चले या फंक्शन ना करे। मतलब नेविगेशन भी यूज कर लिया आपने इसका? सब कुछ कर लिया। पक्का दिखाता है कि लेफ्ट टर्न मुड़ना है तो लेफ्ट टर्न आता है? एग्जैक्ट बताएगा आपको। अच्छा। सेम टाइम पे बताएगा। ये तो नहीं कि लेफ्ट बता रहा जाना राइट है? नहीं, वो तो रील्स में बताता है। जो लोग रील्स बताते हैं 100 मीटर से लेफ्ट लो, वहाँ खाई होती है, वो रील्स में बताता है। मतलब वैसे ही एक्यूरेट है। ओके, चलो भाई, एक्यूरेसी पूरी मिल जाती है इसके अंदर। म्यूजिक भी कंट्रोल आराम से कर पा रहे हो। अच्छा, वगैरह के जो सिस्टम होते हैं ना, डायरेक्ट आपने गियर डाला,
वो भी एकदम एक्यूरेट दिखाएगा सेम टाइम पे। ठीक है। इसकी जो ये कंट्रोल स्विच है, पहले तो मैं देख पा रहा हूँ बिल्कुल हिलते नहीं है, सुपर स्टडी है, ठीक है। हाँ। इसकी बटन की क्वालिटी कैसी है, मतलब ऐसा तो नहीं कि दबा रहे हो एक बार लेकिन दोबारा दबाना पड़ रहा हो, ऐसा नहीं तो नहीं, अभी मुझे 1 महीना लमसम होने वाला है। हाँ, तो अभी तक तो ऐसा कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मतलब आपके तरफ से हर चीज बढ़िया काम कर रही है। बढ़िया काम। ठीक है। एंड इसका कैसा रिस्पॉन्स है भाई, हाई स्पीड पे क्या इसमें ब्लरीनेस आता है या फिर एकदम क्लियर विजन मिलता है? क्लियर मिलता है। हाँ क्लियर मिलता है बिल्कुल। ठीक है। बाकी एडजस्टेबल तो है ही है। एडजस्टेबल एंड वैसे 10 वर्ष तो जमता ही जमता है। अच्छा, एक और चीज पूछना भूल गया था आपसे कि ये जो इसके अंदर जहाँ पे चार्जिंग पोर्ट टाइप ए वाला मिल रहा है, तो ये जो है वाकई में कारगर है या सिर्फ दिखाता है कि चार्जिंग हो रही है लेकिन बढ़ नहीं रही है, ऐसा कुछ फील किया? बढ़ती है बट थोड़ा सा स्लो है। स्लो तो नॉर्मल है क्योंकि ये ऑब्वियसली बात है बैटरी पे है, डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी से नहीं है क्योंकि वो हाई बीम पे होता है, लो पे है। ठीक है। तो चार्ज होता है, ये चार्ज करता है, मतलब काम आने वाली चीज है, काम आने वाली चीज है, वर्थ है। चलो ठीक है, अलग से लाने की जरूरत नहीं है। नहीं। चलो सही है। एंड भाई जैसे कि इसका लुक दिया हुआ है ऐसा, काफी लोगों को ना ये लगता है कि ये जो गैप दिया है यहाँ पे इन्होंने फिल नहीं करा गैप, जिसकी वजह से ना छींटे आने वाले छींटे। तो अभी तुम जैसे राइड करके आए, पिलियन राइडर पीछे बैठी थी, ठीक है, तो क्या उनकी पीछे कमर वमर या तशरीफ गंदी हुई? गंदी हुई मतलब ये जो है इतना सही से कवर नहीं कर पा रहा। मैंने इस पे अपनी चैनल पे भी वीडियो में बताया है, आप देख सकते हैं। ठीक है। मैं ये दोनों मडगार्ड होने के बाद भी ना आप देख सकते हैं नीचे छींटे पड़े हुए हैं एंड उन्होंने अपना बैग टांगा हुआ था। हाँ। तो उस पे निशान गए थे, मतलब उतने नहीं गए थे, थोड़े बहुत गए थे। मतलब अगर माने तो 100 में से 10% तक तो छींटे आती है, मतलब छींटे आती हैं हाई स्पीड पे अगर हो, बिल्कुल। स्लो में हो गए तो नहीं जाएंगे। ठीक है। क्योंकि अगर मैं यहाँ से देखूँ ना, तो जो जहाँ पे ये टायर अगर अंदर आके खत्म हो रहा है वहाँ से पहले ही ना ये हमारी जो टेल लाइट है ये कवर कर देती है, जिसकी वजह से ऊपर तक छींटे नहीं आती। मतलब हाई स्पीड पे हो गए तो ऑब्वियसली बात है कि एक हाई स्पीड पे अलग ही एक फ्लो बन जाता है, तो पानी कहाँ से उछल के कहाँ जा रहा है वो पता नहीं चलता, इस वजह से वो आ जाती है, वो अलग चीज़ है। बाकी ओवरऑल सही है, सब कुछ बढ़िया है। बिल्कुल सही है भाई। तो मैंने भाई सारे सवाल पूछ लिए हैं, कुछ रह गए हो मेरे से पूछना तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो या फिर प्रिंस थ्रिल चैनल है भाई का, वहाँ जाकर चेकआउट कर लेना। भाई जो है इससे जुड़ी सारी डेडिकेटेड वीडियो डालते हैं अपने चैनल पे, जिसमें राइडिंग वाइडिंग नॉर्मल इसके बारे में प्रोज एंड कॉन्स जो भी आते रहते हैं वो सब आने वाले टाइम में भाई मॉडिफाई कराएं, जो भी कराएंगे वो आपको वहाँ देखने को मिल जाएगा। नाम प्रिंस थ्रिल जो है मैं आपको बता रहा हूँ, चेकआउट कर लेना। और बाकी कैसा लगा ये वीडियो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में। फिलहाल वाला वीडियो एंड करता हूँ। वैसे आपको पता है कि मैं दानिश जर्नी चैनल पे, इस वाले चैनल पे रिव्यू वगैरह नहीं डालता हूँ, लेकिन ये एक्सट्रीम है, अपनी एक्सट्रीम 125R का बड़ा भाई है, इसी वजह से मैंने कहा यार ये कवर करना चाहिए, क्योंकि जब अपने पास बाइक है तो हम इसके प्रोज एंड कॉन्स बताएं, ताकि हमारी जनता जनार्दन जो देख रही है, जो माइंड मेकअप कर ले कि भैया लेनी है नहीं लेनी, तो उनके लिए काफ़ी हेल्प हो जाती है। नहीं तो वो चीज़ है। तो थैंक यू सो मच भाई, बीइंग अ पार्ट ऑफ इट। बाकी अच्छा लगा भाई, एंड बाकी बहुत जल्दी जो है माइनर टेस्ट वीडियो बनाएंगे इसके ऊपर, ताकि लोगों को पता चल पाए कि सिटी में क्या दे रही है एक्चुअल और हाईवे पे क्या दे रही है। एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी। बिल्कुल। बाकी भाई देखो बहुत जल्दी इससे बाइक पे ना राइड भी होने वाली है, जो हम सब साथ में करने वाले हैं, जिसमें हमारे साथ पिंटू ये और भी लोग जाएंगे, तो उसमें भी जो है ना प्रॉपर जो है हम भी फील करेंगे बाइक को और आपको बताते रहेंगे मीनवाइल वीडियो में कि कैसी चल रही कैसी नहीं। ठीक है ना। फिलहाल वाला वीडियो पे एंड करता हूँ। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, लव यू ऑल, राइड हार्ड राइड सेफ, बड़ों की इज्जत करो, खुश रहो, बाय बाय।